قال الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين محترم سامعین اور سامعات اللہ تبارک و تعالی نے بنی نوع انسان کو دنیا میں آزمائش کے لیے بھیجا ہے یہ دار الامتحان ہے یہاں جو کچھ دیا ہے وہ عارضی ہے اس لیے کہ یہ جہان عارضی ہے اگر یہاں کوئی پریشان ہے تو پریشان نہ ہو اس لیے کہ اس کی پریشانی عارضی ہے اگر یہاں کوئی خوش ہے تو وہ خوش نہ ہو اس لیے کہ اس کی خوشی بھی عارضی ہے اس جہان میں کسی کو رہنا نہیں نیک ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ نہیں ہو سکتا برا ہے تو ابلیس اور ابو جہل اور ابو لہب جیسا ہوگا لیکن یہاں کسی کو نہیں رہنا کل من علیہ فان سب فنا ہونے والے ہیں وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ جو شخص اس جہان کی ناپائیداری کو اچھی طریقے سے سمجھ لیتا ہے اس کے لیے پھر قربانی دینا مشکل نہیں ہوتی قربانی کیا ہے کہ یہ چیزیں جسم ہاتھ کان ناک صلاحیتیں ذہانت پائی پیسہ اولاد بینک بیلنس کار کوٹھی جو کچھ انسان کے پاس ہے یہ اللہ اور بندے کے بیچ میں حائل ہو جاتے ہیں اور ان چیزوں کو اللہ اور بندے کے بیچ سے نکال دیا جائے تو بندہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے اللہ فرماتے ہیں وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَنْ يَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ قُرُبَاتٍ عِنْدَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ کئی لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لئے اللہ تعالیٰ کی عبادت وَسْجُدْ وَقْتَرِبْ سجدہ کر قریب ہو جا اللہ واسطے مال جان اولاد اپنا جسم اپنی صلاحیتیں قربان کرنا یہ سب چیزیں انسان کو رب سے دور کرتی ہیں یہ قربان ہو جائیں تو اب بندہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے یہ معنی ہے قربانی کا قربانی قرب سے ہے اگر ان چیزوں کو انسان رکھے تو پھر اللہ سے دوری ہوتی ہے اگر ان چیزوں کو بیچ سے نکال دے تو اللہ کا قرب مل جاتا ہے یہی وجہ ہے کہ کامیاب انسان وہ ہوتا ہے جو اس جہان میں ان چیزوں کو کم از کم رکھے جتنی ایک ضرورت ہے اس سے زیادہ نہ رکھے وہ کامیاب ہے جتنا حرام استعمال کرنا تو دور کی بات ہے حلال میں ہی توسیع کرتے چلے جانا دسترخوان پر ایک کھانے کی بجائے 10 کھانے ہیں پہننے کے لیے 2 جوڑے کی بجائے 10 جوڑے ہیں رہائش کے لیے 2 کمروں کی بجائے 10 کمرے ہیں جتنی حلال میں توسیع کرتا چلا جاتا ہے اتنا یہ رب سے دور ہوتا چلا جاتا ہے حرام کرنے سے تو دور ہوتا ہی ہے حلال میں توسیع کرتا جائے تو دور ہو جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کا بہت خیال رکھتے تھے آپ رات کو آرام فرماتے کھجور کی چٹائی پر بستر نہیں تھا آپ کا کیا خیال ہے آپ کے محلے کے مولوی صاحب کی چٹائی پر سوتے ہوں بستر نہ ہو برداشت کرو گے
तो क्या वो लोग अपने नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत नहीं करते थे? बिस्तर ला कर दिया था एक आदमी ने, उस रात अल्लाह की इबादत थोड़ी की, ज्यादा देर नींद कर ली, बिस्तर नरम था। अगले दिन सुबह आपने फरमाया बिस्तर निकाल दो, इसकी वजह से मेरी इबादत कम हो गई। ए तायरे लाहूती, उस रिज्क से मौत अच्छी जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। हम देख लें, सबका यही हाल है, बस चलता हो, पैसा हो तो वो नॉन एसी घर बनाए, ऐसा होता नहीं। जिसके घर में एसी नहीं वो इसलिए कि उसके पास पैसे नहीं, पैसे हैं तो बिल देने के पैसे नहीं, वरना पैसे हों और फिर भी वो ना लगाए बहुत मुश्किल है। एसी लगाने से क्या होगा, सबसे पहले तो दरवाजे बंद हो जाएंगे, जो ऑक्सीजन है वही इस्तेमाल करो, अब सब सारा खानदान उसमें आ जाता है, नई ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, उसके पेट से निकली हुई कार्बन उसके मुंह में, उसकी निकली हुई उसके मुंह में, सेहत कमज़ोर, उठता है तो नींद से जी भरा हुआ नहीं होता, अभी मज़ीद सोने का दिल चाह रहा होता है, इसलिए कि ऑक्सीजन नहीं मिली उसको। और दरवाजे बंद, ठंडी फिजा, अजान की आवाज़ अंदर नहीं आएगी, गफलत बढ़ेगी, तहज्जुद तो दूर की बात है, फजर भी रह जाएगी, रब से दूर हुआ ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इतना ख्याल फरमाते, एक दिन अबू जहम रजी अल्लाह अन्हु ने आपको एक कमीज दे दी, उस पर थोड़ी फूल वूल बनाए हुए थे, बड़े शौक से कि मैं अपने नबी अलैहिस्सलाम को पहनाऊंगा तो कितने खूबसूरत हो जाएंगे, पहले ही बहुत खूबसूरत हैं, ये और ज़्यादा सज जाएंगे। तो जा ला कर दी, आपने नमाज पढ़ी और अपनी ही नज़र कमीज़ की तरफ चली गई, तवज्जो बजाय नमाज के कमीज़ की तरफ चली गई, नमाज ख़त्म की, कमीज़ उतार कर वापस कर दी, फरमाया मुझे वो सादा वाली दे दो, इसने तो मुझे नमाज में मसरूफ़ कर दिया था। कोई ऐसा काम जिसकी वजह से आखिरत कमज़ोर हो, जिसकी वजह से रब के कुर्ब में फ़र्क आता हो, वो हम नहीं करेंगे, ये होते अल्लाह वाले। और जो दुनिया वाले हैं वो फिर दुनिया में तौसी इख्तियार करते चले जाते हैं और उसका कोई किनारा नहीं होता। सबसे ज़्यादा मशहूर है कि कारून के पास खजाने थे ना, अल्लाह फरमाते हैं वो जानता नहीं कि हमने उससे भी ज़्यादा खजाने वाले तबाह कर दिए, उससे ज़्यादा खजाने वाले भी थे, जितने हमारे सियासतदान हैं, जितना इन्होंने माल बनाया है, क्या किसी का पेट भरा है? या किसी ने कहा हो कि बस आइंदा कुछ नहीं करना इस तरह का, इसलिए क्या बहुत हो गया? फिर जो ऊपर की तरफ देखता है वो देखता ही चला जाता है, उसका पेट नहीं भरता, नीचे की तरफ देखता है रोक लग जाती है। फरमाया उन्दुरु इला मन हुआ असफल मिनकुम, नीचे की तरफ देखा करो, वला तंदुरु इला मन हुआ फौकाकुम, ऊपर ना देखा करो, हुआ अजदरु अल्ला तजदरु नेमतल्लाह अलैकुम, इससे तुम अल्लाह ताला की नेमतों की नाकदरी नहीं करोगे। तो कुर्बानी सिर्फ जानवर की नहीं है, कुर्बानी में बहुत कुछ आ जाता है, इसका बहुत बड़ा वसी मफहूम है, अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की कुर्बानी की, बेटे ने अपनी जान की कुर्बानी की, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी की। अल्लाह फरमाते हैं इन हाज़ा लहुल बलाउल मुबीन, ये बहुत वाज़े किस्म का इम्तिहान था, लेकिन वो पास हो गए। रूटीन में, बड़ेपे में बच्चा मिला है,
बढ़ेपे में बच्चा मिला है, महंगा महंगा है और कोई बच्चा नहीं है, उसकी कुर्बानी मांग ली रब ने। पहले छोटी कुर्बानी मांगी, फिर बड़ी कुर्बानी मांगी, और छोटी कुर्बानियों से बड़ी कुर्बानी आसान हो जाती है। छोटे छोटे इम्तिहान बंदा टेस्ट देता रहे तो इम्तिहान में आसानी हो जाती है। बड़ेपे में बच्चा मिला, उसको नजरों से दूर कर दिया, ये इम्तिहान है या नहीं, उसको वहां से उठाकर मक्का में लाकर आबाद किया, ये इम्तिहान छोटा था नजरों से दूर करने वाला, उसमें पास हो गए। तो जब बच्चा नजरों से दूर हो जाए बचपन में, उसके साथ मोहब्बत में फर्क हो जाता है, जिस जो हर वक्त पास रहे और जो नजरों से दूर हो मोहब्बत में फर्क हो जाता है, तो फिर उसकी कुर्बानी निस्बतन आसान हो गई। बहरहाल इम्तिहान तो बहुत बड़ा था बड़ेपे की औलाद, और जब बड़ा हुआ अब अब्बा वालिद और ज़्यादा बूढ़े हो गए, अब वो बच्चा सहारा बनने वाला है। फलम्मा बालागा माहु साई, जब भागने के लायक हो गए। इसके दो माने किए जाते हैं, साई का माना कमाई की कोशिश, कमाई करने के लायक हो गए, बाप का बाजू बनने के लायक हो गए। कहने लगे बेटे मैंने ख्वाब देखी है कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूं, ख्वाब देखी है, अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म बिल्कुल वाज़ेह हो और एक खाली ख्वाब हो, फर्क तो होता है, इग्नोर कर देते, ख्वाबें तो आती रहती हैं, ख्वाबों का क्या होता है, ख्वाबों से क्या होता है, इग्नोर नहीं किया। फिर बच्चे से पूछा, बेटा कहने लगा अब्बा ये ख्वाब नहीं, इसमें मशवरा नहीं चलता, ये हुक्म है और इसको करना है, मैं सब्र करूंगा। उनसे इसलिए नहीं पूछा कि अगर बच्चा इनकार कर देगा तो मैं फिर रब से माजरत कर लूंगा, या अल्लाह मैं तो राजी था बच्चा ही नहीं माना अब मैं क्या करूं, इसलिए नहीं, बल्कि इसलिए कि जब मैं इसको ज़िबा करने जाऊं तो ये भी ज़िबा होने के लिए जा रहा हूं, इसको भी उतने ही अजर मिले मुझे भी मिले। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं फलम्मा असलमा, जब दोनों सरेंडर हो गए रब के सामने, अल्लाह के हुक्म के सामने, वतल्लाहु लिल्जबीन, बच्चे को पेट के बल लिटा दिया। अब छुरी चलाने वाले थे कि अल्लाह ताला ने फौरन दुम्बा भेज दिया, दुम्बा को ज़िबा कर दिया, बच्चा बच गया। अल्लाह तबारक व तआला ने साथ ही रिजल्ट सुना दिया, अल्लाह अकबर। आपने कभी सुना देखा है हिफ्ज कर रहा है बच्चा, उस्ताद उससे सबक सुनता है, या हिफ्ज के बगैर भी वो फर फर सुना रहा हो तो उस्ताद पूरा सबक नहीं भी सुनता, कहता बैठ जा। हाँ स्कूलों में भी ऐसे होता है, फर फर सुना रहा है कहीं रुक नहीं रहा तो उस्ताद कहता बैठ जा, पूरा नहीं सुनता उससे। अल्लाह तबारक व तआला ने देखा कि ये तो कहीं रुकते ही नहीं है, जो मैं फरमाता हूँ वही करते चले जाते हैं, इसलिए फरमाया बस कर, हो गया तेरी तरफ से हो गया, जानवर ज़िबा कर दिया। इन्ना कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन, हम इस तरीके से एहसान करने वालों को जजा देते हैं। एहसान करने वाले का क्या मुराद है, आसान तरीके से नेकी करना। मैं दो तालिबों को कहूं पानी ला दो, एक फौरन सरपट भागे और ले आए और दूसरा जूती तलाश करता रह जाए और बाद में जाए और बाद में लाए, पानी तो दोनों लाए मगर लाने में फर्क है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम रब का हुक्म आता है फौरन हरकत में आ जाते हैं, फौरन करने लग जाते हैं, ज़रा बराबर तामुल नहीं, ज़रा बराबर उसमें लैतो लाल नहीं, किसी किस्म के ताखीरी हरबे नहीं, अपने दिल की नहीं मानते, रब्बे दुलजलाल की मानते। इसको कहते हैं एहसान, हर काम अहसन तरीके से करना। इन्ना कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन, और एक माना ये कि उन्होंने हम पर एहसान किया
अगर बच्चा ज़िबा हो जाता तो सुन्नत बच्चे ज़िबा करना होती। अब उनकी वजह से अल्लाह ने जानवर ज़िबा करवा दिया तो सुन्नत वो हो गई। अगर हमें बच्चे ज़िबा करने पड़ते तो मुश्किल हो जाती। उनका हम पर बहुत बड़ा एहसान है कि उनकी वजह से अल्लाह ने हमारे लिए सुन्नत जानवर ज़िबा करने को बना दिया। इन्ना कज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन। हर तरफ जो भी इम्तिहान आता है फौरन तैयार हो जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, वैज़ इब्तला इब्राहिम रब्बहु बिकलिमात। अल्लाह ताला ने कई पेपर लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, फ़ातम्माहुन्ना, उन्होंने सब में 100 नंबर लिया। काल इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा, कहा मैं आपको दुनिया का इमाम बना। दो बेटे दिए, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद से हज़ारों नबी आए। उनके बेटे याकूब, याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद से बनी इसराइल के हज़ारों नबी आए। और दूसरा बेटा इस्माइल, उसकी औलाद से सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहूदी इसीलिए नहीं मानते थे, वो कहते थे हजरत इसहाक की औलाद से होते तो हम सबसे पहले मुसलमान होते, ये हमारी बरादरी का नहीं है। क्या समझे, वो कहते थे हमारी बरादरी से नहीं आए, हम नहीं मानते। मानते थे ये सच्चे नबी हैं। यारिफून हुक्मा यारिफून अबनाहुम, जैसे अपनी औलाद को पहचानते हैं ऐसे उनको पहचानते थे, मगर मानते इसलिए नहीं कि हमारी बरादरी से नहीं। जिन लोगों में बरादरी का बहुत इस लेवल का है उनमें उतनी मुशाबहत यहूदियों की है। ये कोई तरीका नहीं, हक जहां भी हो मानना चाहिए। और तकलीफ, बड़ी तकलीफ, बड़ेपे में बच्चा, उसको ज़िबा करना पड़ा और वो भी अपने हाथ से। अगर एक्सीडेंट में बच्चा फौत हो जाए सब्र करना पड़ता है, आ जाता है सब्र, आ जाता है। मार्के में शहीद हो जाए सब्र आना और आसान होता है, लेकिन अपने हाथ से ज़िबा करो बुढ़ेपे पे कांपते हुए हाथों के साथ अपने जवान बच्चे को ज़िबा करो, इससे बड़ा इम्तिहान क्या हो। अल्लाह अकबर। लेकिन उन्होंने ज़रा बराबर माथे पे शिकन नहीं रखी। हुक्म हो गया होगा, ना मैं बीवी की मानता हूँ, ना मैं बच्चों की, ना मैं मुआशरे की, ना मैं अपने मन की, मैं सिर्फ अल्लाह ताला की मानता हूँ। मेरे अजीज भाइयों, यही वो इम्तिहान है जो हम जिसमें हम सब बैठे हुए हैं। अल्लाह ताला का हुक्म आता है, अल्लाहु अकबर, अजान हो गई, नमाज के लिए निकलो, वो इसके कान पर आता है, कान दिल को बताते हैं अजान हो गई, फिर दिल फैसला करता है जाना या नहीं जाना। 97% लोगों का दिल कहता है नहीं जाना, 3% लोगों का दिल मानता है कि हमें मस्जिद में जाना है, लेकिन दिल फैसला करता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दिल फैसला नहीं करता, अल्लाह फैसला करता है और उनके आदा हरकत में आ जाते हैं। दिल को बीच से निकाल दिया उन्होंने। और जब मेरा जिस्म, मेरे आदा मेरी बात नहीं मानते तो फिर मेरे तो ना हुए। किसकी मानते हैं, अल्लाह की, तो फिर अल्लाह के हुए। और यही माना है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का, फरमाया कि जब बंदा मेरा कुर्ब हासिल करता है फ़राइज़ अदा करके, फिर नफली इबादात करके, हत्ता उहिब्बहू, फिर मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ, फिर मैं उसके हाथ बन जाता हूँ, उसके पाँव बन जाता हूँ, उसके कान और उसकी आँखें बन जाता हूँ, फिर जब वो मुझसे दुआ करे मैं उसकी दुआ ज़रूर कबूल करता हूँ। वाला इंसारा नी लाउजीबन ना हूँ, मैं उसकी दुआ ज़रूर कबूल करता हूँ। वाला इन इस्तआद अभी लाउईदन ना हूँ, फिर मुझसे वो पनाह तलब करे मैं उसको ज़रूर पनाह देता हूँ।
सूफियों ने इसका माना यह समझा कि रब बंदा हो गया, बंदा रब हो गया, ऐसी कोई बात नहीं। बंदा बंदा ही है, रब रब ही है, मगर चूंकि इसके आदा इसकी नहीं मानते, इसके मालिक की मानते हैं, तो इसलिए कहा वो आदा ही रब के हैं। वो आदा रब के नहीं हैं, हैं बंदे के ही, मगर मानते अल्लाह की। जैसे आप मुझे कहते हैं लाहौर महकमा तालीम में कोई अपना बंदा है, मुझे काम है, मैं कहता हूँ हाँ हमारा बंदा वहाँ है। क्या मतलब? क्यों हमारी बात मानता है? हमने जना नहीं उसको, हमने उसको पैदा नहीं किया, वो हमारी बात मानता है। रब्बुल जलाल उसके अदा को अपने नहीं बना लेता, बल्कि इसलिए कि वो अल्लाह की बात मानते हैं। तो अजीज भाइयों, कुर्बानियां करो, अल्लाह कबूल फरमाए, मगर इसके पीछे फलसफा और सोच और नजरिया ये होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला की बात माननी। ये जितने इम्तिहानात हुए हैं सारे अकल के खिलाफ हैं। अकल कहती है बच्चा पैदा हो, माँ बीमार होती है और बच्चा भी बहुत तवज्जो के लायक होता है, इसलिए उनको जंगल में नहीं फेंकना चाहिए। अकल कहती है बुढ़ेपे का बच्चा, उसको अपने हाथ से ज़िबा नहीं करना चाहिए। ये सब अकल के खिलाफ है। अल्लाह तबारक व तआला ने उनको वही के जरिए बताया, उन्होंने अमल कर लिया। अकल की नहीं माननी, रब की बात माननी है, दीन पर अमल करना है, साइंस को बीच में नहीं लाना। आजकल लोग साइंस को अल्लाह का शरीक बना रहे हैं। तुम कहते हो हदीस में यह है, साइंस तो यह कहती है। तुम कहते हो कुरान यह कहता है, साइंस तो यह कहती है। यूरोप में ईसाइत का भेजा निकाल दिया इस साइंस ने। लोग कहते थे, पादरी कहता है यूं और यूं, प्रूफ करके दिखा। मैं कहता हूं साइंस ये कहती, मैं प्रूफ करके दिखाता हूं। मतलब ये कि दिल की, दिल पर में जो ईमान है उस पर अमल ना करो, जो आंख देखती है उस पर अमल करो। आंख पर एतमाद करो, ईमान पर नहीं करो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा 10 बताता है कि अल्लाह के हुक्म आ जाने का यकीन हो जाने के बाद फिर दिल और अकल और सोच इसकी नहीं माननी। यहां भी एक झोल है भाई। सूफी कबर परस्त वो अपने मानने वालों से कई ऐसे काम करवाते हैं जिसको अकल नहीं मानती, और दलीलें ये देते हैं, और वो काम अल्लाह उसके रसूल ने नहीं बताए होते, उन्होंने खुद बताए होते हैं। जादू सीखने सिखाने वाले भी ऐसे काम करते हैं। अल्लाह महफूज रखिए, जाओ मासूम बच्चा दिबा करके उसकी खोपड़ी पर ये लिख कर लाओ। अल्लाह महफूज रखे मासूम बच्चों से ज्यादती करो। अल्लाह महफूज रखे अपना गंद निकाल कर खाओ। ये सारे काम किए करवाए जाते हैं और कहा जाए अकल नहीं मानती तो क्या हुआ, उसको दीन बनाकर पेश किया जाता है। तो अकल के खिलाफ रब रसूल की बात यकीनी हो फिर माननी है। मौलवी पीर दरवेश इधर उधर के लोग अल्लाह उसके रसूल की बगावत करते हुए को हुक्म दें और कहें अकल के खिलाफ है, उसको नहीं माननी। अल्लाह उसके रसूल की बात अकल के खिलाफ हो तो माननी, और वो कभी अकल के खिलाफ नहीं होती, मगर तेरी अकल वो नहीं जो उसको समझ सके, अकल के खिलाफ नहीं होती। और रब उसकी पोजीशन देखो और अपनी औकात देखो, फिर तुम्हें समझ आए कि वो बात माननी या नहीं माननी। आप गुलाम खरीद कर लाओ, उसकी कोई जुर्रत नहीं कि आपसे ये पूछे कि ये हुक्म मुझे क्यों दिया है। उसकी ये जुर्रत नहीं कि वो ये पूछे कि ये काम करूंगा तो मुझे क्या दोगे। आप अल्लाह ताला से कहना चाहते हो कि या अल्लाह ये नेकी की तो मुझे क्या दोगे, और ये हुक्म तूने मुझे क्यों दिया है, इसको मेरी अकल नहीं मानती। जरा रब्बुल जलाल की किबराई पर गौर करो और अपनी औकात पर गौर करो कि तुम हो क्या। इसलिए यकीन हो जाए कि अल्लाह उसके रसूल का हुक्म है, मानो, अकल माने ना माने।
बच्चे माने ना माने, मौलवी पीर माने ना माने, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। और वाकईतन ये जो मैंने समझा यही सही समझ भी है, कार गुजरो। ये है सबक इस कुर्बानी का। और इस कुर्बानी का सबक यह भी है कि अल्लाह ताला की मानते चले जाओ, बुरे दिनों के बाद अच्छे दिन आएंगे। अल्लाह तबारक व ताला वफादार जात है, कभी किसी का हक रोकता नहीं। कुर्बानियों पर कुर्बानियां दी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, लेकिन फिर क्या हुआ? फिर यह हुआ, फरमाया इन्नी जाहिलुक लिन्नासि इमाम, हमने उनका तज़किरा रहती दुनिया तक के लिए कर दिया। दुनिया में बड़े बड़े लोग आए, किताब का एक सफा बन जाते हैं मरने के बाद, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम रहती दुनिया तक उनका तज़किरा हो रहा है। कुर्बानी दी, कहा वालिद साहब आप बुतों की पूजा मत किया करो। या अबती लिमा तअबुद मा ला यस्मा वला युबसिर वला युग्नी अनका शैया, ये ना देख सकते हैं ना सुन सकते हैं, किसी काम के नहीं, और आप इनकी पूजा क्यों करते हो? वालिद नाराज होकर घर से निकाल दिया। अल्लाह वास्ते वालिद छोड़ा, भाई बहने छोड़े, वालदा छोड़ी। फरमाया फलम्मा अतज़ला हुम वमा याबुदून मिन दूनिल्लाह, जब उनको छोड़ा, वहबना लहु इसहाक व याकूब, हमने उनको इसहाक और याकूब दिए, व कुल्लन जअलना नबिया, उनको हमने नबी और रसूल बना दिया। नाफरमान बागी रिश्तेदार छोड़े, अल्लाह ताला ने वफादार रिश्तेदार अता कर दिया। दुनिया में अल्लाह तबारक व ताला किसी का हक नहीं रोकता, अल्लाह देता है, आखरत में भी देगा। सारी दुनिया में मजदूरी करो तो ये एक फिक्र रहती है कि कहीं मजदूरी मारी ना जाए। कोरोना आया, अरब मालिक में बड़े लोग थे, कंपनियां बैठ गईं, साल साल की मजदूरी मर गई, होता है। मगर रब्बुल जलाल ऐसी ज़ात है जिसकी इबादत करते चले जाओ और कोई फिक्र की बात नहीं, वो ना दुनिया में तेरी उजरत रोकेगा ना तेरी आखरत में रोकेगा, ज़रूर देता है। कुर्बानियां देकर देखो, वो ज़रूर देता है। तो अजीज भाइयों, जानवर ज़िबा करो मगर नियत ये रखो कि मरने के बाद और दुनिया में हम अल्लाह तबारक व तआला के बंदे हैं, जो रब हुक्म दे वो हमने करना है। कुर्बानी तकवा लेकर आती है, लन यनालल्लाह लुहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तकवा मिनकुम, कुर्बानी से अल्लाह का खौफ मिलता है। कुर्बानी से पहले आपकी क्या कैफियत है, कुर्बानी के बाद क्या कैफियत होगी, इसका मुवाजना भी ज़रूरी है। क्या इस कुर्बानी ने हमारे कारोबार पर, मईशत, मुआशरत, इक्तसाद, सियासत, रहन सहन पर, जिस्म व जान पर कोई मुसबत असरात छोड़े? जिसकी कुर्बानी दुनिया में उस पर असर करेगी, उसी की कुर्बानी आखरत में उस पर असर करेगी। तो अजीज भाइयों, कोशिश करो हर जोड़ा जिसके पास अपने खाने दाने अखराजात से 15-20 हज़ार इजाफी हैं वो कुर्बानी करे। हर शख्स नहीं, हर जोड़ा जिसके पास अपने अखराजात के अलावा कुर्बानी के पैसे हैं वो कुर्बानी करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन वजदा सअतन वलम युदही, जिसके पास वसअत हो और वो कुर्बानी न करे, फला यकरबन्ना मसल्लाना, वो हमारी ईदगाह में ना आए। तो ये इबादत इसका निसाब से कोई ताल्लुक नहीं, ये साहिब निसाब है, शोहर भी साहिब निसाब है, बीवी के पास भी जेवर पड़ा हुआ है, उस पर भी वाजिब है, ऐसा कुछ नहीं। हर जोड़ा अगर वो अखराजात के अलावा उसके पास कुर्बानी के पैसे हैं तो उसको करनी चाहिए। एक जोड़े की तरफ से उसकी बीवी बच्चों की सबकी कुर्बानी हो जाती है, ये अलग बात है, वो ज़्यादा करें उनकी मर्जी है,
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के मौके पर 100 ऊँट नहर किए थे, लेकिन जो वाजिब है वो इतना ही है कि हर जोड़े की तरफ से वसत होने पर एक कुर्बानी और 6 हिस्से कुर्बानी के और एक सदके का, यह नहीं ठीक। 6 हिस्से कुर्बानी के और एक अकीके का, यह भी दुरुस्त नहीं। अकीका छोटे जानवर का होता है, बड़े का नहीं। आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से किसी ने कहा आपको अल्लाह ने भांजा भतीजा दिया है, आप ऊँट नहर करें। फरमाने लगी माज अल्लाह, बिल्कुल नहीं। आपने फरमाया था छोटा जानवर, मैं अकीके में छोटा जानवर दिखा। और 4 ऐब, लंगड़ी होना, भेंगी होना, बीमार होना और बहुत ज़्यादा बूढ़ी होना, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए हैं। इनके साथ मज़ीद भेंगी या कानी, भेंगी नहीं कानी, कानी अगर नहीं लगती तो नबीनी बिल्कुल नहीं लगेगी, लंगड़ी नहीं लगती, अलबत्ता अगर थोड़ा बहुत लंगड़ा हो उसमें तो हर्ज कोई नहीं। बीमारी थोड़ी बहुत है, बुखार हो गया अचानक मामूली सा, कोई हर्ज की बात नहीं। हल्का फुल्का जख्म हो गया जिस्म पर, चल जाएगी, लेकिन वाजे किस्म की बीमारी हो तो नहीं चलेगी। फरमाया हमें हुक्म दिया जाता था कि हम कान और आँख को अच्छी तरह देखें, कान में कट लगे हुए हों मत करो, आँखों में कोई ऐब हो मत करो, सींग का ऐब ऐब नहीं, सींग में ऐब हो तो कोई हर्ज नहीं इंशाअल्लाह, अगर इससे भी पाक हो तो ज़्यादा अच्छा है। जब खसी जानवर जायज़ है तो बाज़ पूछते हैं जी जो बीच की नस्ल है तो वो भी जायज़ हो गया। बाज़ कहते हैं जी उसका एक दाना है दूसरा नहीं है, तब भी जायज़ हो गया। जब खसी जायज़ है तो उससे कम सारे जायज़ हो गए। फरमाया 2 दांत ज़िबा करो, दोंदा ज़िबा करो। बकरी भेड़ में 1 साल से उम्र ज़्यादा हो जाए, गाय में 2 साल से उम्र ज़्यादा हो जाए, ऊँट में 5 साल से उम्र ज़्यादा हो जाए तो वो 2 दांत होता है। 2 दांत की 2 तारीफ़ें हैं, एक दांत के हिसाब से और एक उम्र के हिसाब से। हमारी ज़बान में मिसाल मशहूर है कि जो हाथों पला हो उसके दांत नहीं गिनते, है ना? तो अगर आपने घर पाला है और ये मैंने जो तरतीब बताई इतनी उम्र हो गई है तो वो 2 दांत ही है, और अगर आप बाज़ार से लो तो फिर दांत देखो उसके। अगर आपने यकीन है आपके पड़ोस में पला है या आपकी आंखों के सामने पला है और उसकी उम्र इतनी हो गई है तो इंशाअल्लाह वो जायज़ हो जाए। हमारे यहाँ जानवरों को खेतों में नहीं ले जाया जाता, वो दांतों के साथ खुद घास तोड़ें तो उनके दांत टूटते हैं, घर बैठा कर खिलाया जाता है इसलिए उनके दांत लेट हो जाते हैं। अगर आपको यकीन है कि उम्र पूरी है तो ठीक है, अगर कोई कह रहा है तो फिर उसकी बात का कोई एतबार नहीं। और जानवर को ज़िबा करते वक्त छुरी फेरो इस तरह, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, अगर आपकी तरफ से है तो ठीक है, अगर आप किसी की तरफ से कर रहे हैं तो आप उर्दू में कह दो या अल्लाह ये फलां की तरफ से कबूल फरमा, अरबी में भी कह सकते हैं हाजा आन फलान फतकब्बल हो मिन हो, उर्दू में भी कह सकते हैं। और छुरी को खंजर की तरह पकड़ के उसकी गर्दन पर मत मारें और ना मारने दें किसी को, वो स्पाइनल कॉर्ड को काट देते हैं, हराम मगज तोड़ देते हैं, जिससे दिमाग और दिल का ताल्लुक जिस्म से ख़त्म हो जाता है और बाकी जिस्म में तड़पाव ख़त्म हो जाता है, जिससे वो ना तड़पता है ना खून निकालता है। जो खून निकलता है वो हराम खून होता है, इल्ला यकूना मैततन औ दमन मस्फूहन, बहने वाला खून हराम होता है, पलीद नहीं होता, हराम होता है। पलीद इंसान का खून हराम है मगर पलीद नहीं है। तो वो तड़प तड़प कर सारा हराम खून निकाल रहा होता है, उसको फौरन ठंडा कर दिया जाए तो फिर वो सारा खून नहीं निकलता।
इसलिए जब तक रूह ना निकल जाए उसकी गर्दन के अंदर जो सफ़ेद फीता होता है उसको मत काटो, और कोशिश करो जानवर को छुरियां मत दिखाओ, एक के सामने दूसरे को दबाना करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसको मना किया है, और साइंसी एतबार से भी उसमें कई जहरीले हार्मोन पैदा हो जाते हैं जो इंसान की नफसियाती बीमारियों का सबब बनते हैं। और कोशिश करो ईद पहले दिन मगरिब से पहले पहले जानवर दबा हो जाए, क्योंकि जितनी फजीलत 10 दिनों की आई है वो 10ों में से एक दिन है, 11वां उन 10ों में से नहीं है, 12वां उन 10 में से नहीं है। इसलिए सबसे अफजल ये है कि आप पहले दिन मगरिब से पहले पहले कम अज कम छुरी फेर दें, बाकी काम बाद में होते हैं। और इसका गोश्त तकसीम करने का कोई ख़ास तरीका नहीं। फ़कुलू मिनहा व अतिमुल कानिया वल मुअतर, अल्लाह फरमाते हैं मांगने वाला ना मांगने वाला उसको दो, कितने परसेंट देने इसकी कोई कैद नहीं। देना ज़रूर है रिश्तेदारों को, गैर रिश्तेदारों को देना ज़रूर है, मगर कितने परसेंट देना है इसकी कोई कैद नहीं है। कोशिश करनी चाहिए कि इसको अल्लाह के वास्ते ज़िबा किया है, इसको गोश्त का ज़रिया ना समझा जाए। अल्लाह से नेकी की नीयत हो, खालिस नीयत हो, रियाकारी ना हो। जानवर के गले में हाथ डाल के तस्वीरें बना बना कर फेसबुक पर चढ़ाते हो, इससे आपका अमल ज़ाया हो सकता है, कबूल नहीं होगा। खसरत दुनिया वाल आखिरा, दुनिया में भी नाकामी आखिरत में भी। नीयतों को खालिस रखो, तकवे के हुसूल की कोशिश करो, और कुर्बानी के फलसफे को समझने की कोशिश करो कि अल्लाह आज मैं जानवर ज़िबा कर रहा हूँ, अगर मेरी जान मांगे, मेरी औलाद मांगे, मेरा माल मांगे, मेरे औकात, मेरी सलाहियतें, जो कुछ भी मांगे मैं इसके लिए तैयार हूँ। अगर ये नीयत होगी तो इंशाअल्लाह मतलूबा नतायज मिलेंगे। अल्लाह तबारक व तआला समझने और अमल करने की तौफीक दे। वमा अलैना इल्ला